राधे राधे, जय माता दी। हमारे न्यू ब्लॉग में आप लोग को स्वागत है। और मैं अच्छी हूँ, आशा करती हूँ आप लोग भी अच्छे होंगे, मस्त होंगे। और यहाँ धूप भी थोड़ा सा आज हल्का सा निकला है, मतलब हल्का हल्का धूप निकला है, इसीलिए धुआंधार दिख रहा है। तो चलिए, अभी मैं ठाकुर जी को अपने सुलाती हूँ। और क्योंकि अभी मेरे ठाकुर जी सोए नहीं हैं, सुबह का पूजा हुआ है लेकिन अभी तक सोए नहीं हैं, तो ठाकुर जी को सुलाते हैं। क्योंकि कितना देर तक बैठे रहेंगे। और मेरे को, मैं आई पूजा रूम में तो मेरे को दिख गया ये देखिए, ये किसको किसको पसंद है बताइएगा। मेरे को तो बहुत पसंद है, फल में मतलब ये पसंद है मेरे को। तो चलिए अब इसको हम खाएंगे अभी। और गोपाल जी को भी सुलाते हैं, आप लोग को दिखाते हैं। तो यहाँ मेरे गोपाल जी छोटा टोपी पहन करके बैठ गए हैं। और इनका बेड मैं 2 ठो ली थी, लेकिन एक बेड मेरा नहीं आया है, तो मैं ऐसी खटिया पर सुलाती हूँ। ये देखिए, नहीं बोल रही हूँ, मैं डेली सोच रही हूँ गद्दा बनाऊँ। मैं दुकान में जा नहीं पा रही हूँ जहाँ पे मैं सिलाई करती हूँ, और ना इनका गद्दा बन रहा है। ये देखिए, बड़े वाले गोपाल जी के टोपी छोटे वाले गोपाल जी को पहना दी है मेरी बेटी। और इनको अब सुलाएंगे थोड़ा और आराम करेंगे। अभी उसको बंदर मुँहा टोपी भी नहीं पहनाने आता है। तो चलिए, इनको मैं कैमरा पकड़ी हूँ, नहीं तो मैं दोनों हाथ से पकड़ के अच्छे से सुलाती हूँ। तो क्या करे गाइस, तो इनको अभी ओढ़ाते हैं अच्छे से। थोड़ा सा इनको छोड़ेंगे, एकदम कंफर्टेबल है देखिए। तो चलिए, इनको सोने देते हैं, डिस्टर्ब ना करते हैं। और चलते हैं किचन में थोड़ा काम है। अभी मेरे को थोड़ा चाय पीने को मन किया है, तो यहाँ मैं लाइट को बंद कर देती हूँ। और जुगनू बॉल जल रहा है, बस जुगनू बॉल जलेगा, थोड़ा सा ज़्यादा अंधार में नहीं करूँगी। तो आवाज़ कम करो ना टीवी का। मैं सोची ना कि मैं चाय बैठा दी और मैं ऐसी चली गई, चाय नहीं बैठाई हूँ। अभी मेरे को चाय क्या निकल गया था? अच्छा, सच में मैं चाय बैठा दी थी। देखो मेरा छोटका ही है ना, देख कैसे तेरे को पता चला रे बाबू। हाँ, बड़ी होशियार निकला तू तो। दे रही हूँ। देखे, ये लड़का इतना बदमाश है कि ये बस सुबह का प्रसादी खा करके ऐसी है। अब प्रसादी खा करके अभी ये नाश्ता नहीं मंगाया। मैं सोच रही हूँ कि इसके दीदी खाना दे करके वो गई है कॉलेज, मैं ये सोच रही हूँ, लेकिन ये लड़का अभी तक खाया नहीं है। बताओ, इसके मम्मी सुनेगी तो ही बोलेगी ना कि मेरे लड़के को अभी तक नाश्ता नहीं दिए हैं लोग, बताइए। तो चलिए, इसको नाश्ता देते हैं, अभी नाश्ता नहीं किया है। इसको ज़्यादा क्या खाएगा, आलू का पराठा खाएगा, ये खाएगा पराठा सिंपल। चलिए देते हैं इसको। तो इसका भरता कौन कौन खाता है आप लोग ज़रूर बताइएगा, क्योंकि हमारे यहाँ तो बड़ी शौक से खाते हैं हम लोग। ये देखिए, इसमें मटेरियल जो पड़ता है ना, आप लोग को मैं एक दिन वीडियो बना कर डालूँगी। ये छत्तीसगढ़ का रेसिपी है, तो आप लोग खाओगे ना इसको दाल चावल के साथ, एकदम मज़ा आता है। तो चलिए, इसको गर्मा गर्म फ्राई करते हैं। और फिर क्या बनाई हूँ आज मैं, मेरे रसोई में आज क्या बना है मैं दिखाती हूँ। तो ये देखिए, आप लोग गलत इसको मत सोचिएगा, ये है क्या बोलते हैं, सूरन की सब्जी है, जो कि हमारे यहाँ सभी लोग का फेवरेट है। तो वही आज बना है, सूरन की सब्जी और मिर्ची की भरता और चावल, क्योंकि इसके साथ तो दाल की ज़रूरत नहीं पड़ता है। तो अभी हम किचन में हैं, अभी बना रहे हैं, और अब उसके बाद खाना खाएंगे, भोजन करेंगे। अभी चावल में बैठाई हूँ इंडक्शन पे। यहाँ देखिए, ये ना इंडक्शन पे यहाँ खाना बनाती हूँ ना, देखिए पूरा ना
दीवार खराब हो जाता है। तो मेरे बेटी इसको क्या की हैं, पूरा ऑयल पेपर क्या है वो चिपका दी हैं, ताकि कभी भी गंदा हो तो उसको निकाल के फेंक दो, फिर दूसरा चिपका दो, उसी के लिए वो चिपकाया गया है। फिर भी देखिए आप लोग, पूरा पीला पीला पड़ ही गया है। तो ऐसे चलता रहता है, क्या कर सकते हैं, क्योंकि इसी में रहना ही है, इसी में खाना ही है, तो इसी में सब एडजस्ट करना पड़ता है। और सारा काम हो गया है मेरा, इसीलिए मैं खाने में आराम से खाना धीरे धीरे बना रही हूँ। सारा काम कंप्लीट करके आज मैं ब्लॉग में लगी हूँ। आप बोलेंगे कि सारा काम भी हो गया है, अभी किचन में है तो ये किचन कभी पीछा नहीं छोड़ता है, क्या करेंगे। तो अभी देखिए तेज़ निकला धूप, अभी लग रहा है कि धूप तेज़ दिख रहा है। और कल मैं बहुत सारा मूली लेकर आई थी, बगल में ही बिचा रहा था, तो मेरा तो मूली अभी हुआ नहीं है। मेरा मूली तो अभी एकदम छोटा सा है, छोटू सू। और धनिया तो हो गया, धनिया की चटनी तो हम लोग 2-3 दिन खा भी चुके। ये देखिए मूली अभी मतलब हो रहा है ये, तो इसको होने देते हैं। और यहाँ पे मैं डाली हूँ मूली, जो कि मैं कल लेकर के आई हूँ। एकदम मूली मस्त था, इसको कच्चा भी खा सकते हैं, वैसा वाला था। और धूप भी तेज़ नहीं लग रहा है, ताकि मेरे को अचार खाने का जल्दी है। तो मूली का अचार किसको किसको पसंद है आप लोग ज़रूर बताना, क्योंकि मेरे को तो बहुत फेवरेट है। मेरे को क्या, मेरे घर में भी सभी लोगों को पसंद है, सब लोग हमारे के यहाँ खाते हैं मूली के अचार। और यहाँ तो छत्तीसगढ़ में सब लोग चिढ़ा रहे हैं कि हाँ मूली का अचार भी बनता है क्या। ये लोग कोहड़ा के बड़ी बनाते हैं, कोहड़ा जो होता है ना, यहाँ मखना बोलते हैं, उसका बड़ी बनाते हैं, अदौरी, लेकिन मूली का अचार नहीं बनाते हैं। तो अब ये सूखेगा 2-3 दिन तक, और अब हम खाना खाएंगे, क्योंकि मेरे को दुकान में आज जाऊंगी, दुकान में जा रही हूँ, सहेली के साथ में बैठ जा रही हूँ। मेरा काम भी कंप्लीट नहीं हो पा रहा है। और ये जो मैं गाउन पहनती हूँ, इसके नीचे का ना धागा जो है, ये देखिए पायल में फंस के ये ना चिथरा जा रहा है। इसको मैं छोटा की हूँ, तो इसको छोटा ना करके इतना मैं कर दूँगी, या फिर इसको मोड़ दूँगी नीचे से, ताकि ये धागा जो है मतलब ये फंसे ना मेरे पायल में। तो चलिए आज का ब्लॉग यहीं पे एंड करेंगे। देखिए ये ना घर में ना कभी कभी डर भी लगता है, कभी खुड़ खाड़ होता है ना, लगता है ना कि अरे क्या कुछ दिख ना जाए, क्योंकि बच्चे का भी घर है तो खुड़ खाड़ होते रहता है। क्या मैं बताऊं, यहाँ कुछ आवाज़ हुआ, ये देखिए इसके पास में ना, ये जो है कुर्सी के पीछे में आवाज़ कुछ हुआ कि मेरे को शक टाइप को लगा, क्योंकि 1 दिन 2 दिन 2-3 बार निकल गया है सांप ना, इसलिए डर बना रहता है। तो चलिए यहीं पे अपने ब्लॉग को करते हैं एंड। और फिर से आप लोग से मैं बोल दूं कि मेरा ब्लॉग अगर आप लोग को अच्छा लगता है तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट ज़रूर करना। और पता नहीं मेरा चेहरा दिख रहा है नहीं दिख रहा है, देखिए यहाँ से मेरा पूरा गेट दिख रहा है यहाँ से। तो अरे मेरा चावल, मैं भूल ही गई थी, इतना बड़ा गलती मेरे से कैसे हो गया भाई। चावल में 3-4 सीटियाँ लग गया, पता नहीं आज के चावल कैसा होने वाला है। मैं सोची कि ब्लॉग को अपने एंड कर दूं, तब तक इधर 4-5 सीटियाँ लग गया चावल में, 1 सीटी लगता है चावल में। तो चलिए मिलते हैं अगले ब्लॉग में, और तब तक के लिए राधे राधे, जय श्री कृष्ण।